guys, it's part two to our watch along of Amir Singh Chamkila, MTN's The Ali film. If you're seeing this on YouTube, you're going to see a very cut version. If you like to see a full and cut version, though, you can over to Patreon. I'll put a link in the description below, pinned comment, so you can go check that out. And let's get back into this, huh, Rick? Yep. That was awesome. Ooh. She's doing amazing. They're both doing such a good job. Right, abs. Oh, maine dusre gaayak se baat pakki kar li hai. Paise bhi le liye hain. Chalo usman bandho. Par papa kyun na? Kyunki kumara hai chamkila. Aayi samajh? Ye akhada akhri tha hamara. Jodi khatam. तू पागल है? वो अभी तो ऊपर जा रहे हम, और तू चली जाएगी? चमकीले को बोल मेरे से शादी कर ले। हैं? और कोई तरीका है? जोड़ी बचाने का? देख सारे इंतजाम हो जाएंगे, पर करना आज के आज है। Wow. Love that. Love the interspersing of the real photos of them. I'm gonna say that to my wife later. Your boobs look creamy. Your boobs look creamy. हमर जोत के पियोने पे जाओगे? वो पता तो लगना ही था। जो किया है ना, उसका नतीजा भुगतना पड़ेगा। ये हमर जोत वाले नहीं है, गुरमेल के भाई हैं। वो कौन गुरमेल है? मेरी कराड़ी। What? What the hell, man? तूने मुझसे झूठ बोला है? आज किसी का बाप नहीं तोड़ सकता जोड़ी। Definitely not the most ethical thing you could have done. Yeah, I personally, my own opinion, I personally don't believe in polygamy. And think that's probably not a good take. For a lot of reasons. Just my own opinion. Didn't see that one coming. Not at all. Chintanagar chache. Janta ke aage main Amitabh Bachchan. Dekhte hain. Ye shaadi gair kanuni hai. Apraadh hai. आए इधर देख, ये सजा है तेरी। ओए बड़ा होगा तू अपने घर में होगा, और यहाँ एक मुजरिम है। फिर जो उस्ताद जी ने भाषण शुरू किया, उसके बाद मेरे बचपन में उस्ताद जी स्टेज पर नाटक किया करते थे। चाचे मेरा परिवार, उस दिन उन्हें देखने का मौका मिल गया। मैंने गुरुओं का ध्यान करके अमरजोत कौर के साथ चार फेरे लिए, और फेरे एक बार ले लिए तो उल्टा चल के वापस तो नहीं कर सकता। नहीं, ओ चुप करो, ये हंसने की बात है क्या? 5,000 रुपए हर महीने मैं बीबी गुरमेल कौर को दूंगा, ताकि मेरी दूसरी शादी से मेरी पहली बॉटी को तो कोई तकलीफ ना आए। 8 कनस्तर घी, 4 जोड़े कपड़े के, 2,000 रुपया मेरी दोनों बेटियों की शादी पर दिए थे चमकीले ने। हमें पता है पंचायत क्यों बुलाई है तूने? चमकीले ने अपने गवाह पहले ही खरीद रखे थे। Who did kill him? He made a lot of enemies. It's gotta be fundamentalist. Yeah. Is that their kid? Yeah, I think it is. Oh my goodness. I'm sure she didn't know either. Did? No, how does she feel about this? Yeah. Yeah, there you go. Not well. How can you trust him now? मैं बहुत गंदी जगह से है, मैं वापस नहीं जा सकता। She doesn't want to be a business transaction, bro. तू जहां से आई है वापस जाएगी? वापस में क्या दिखावा बप्पी? अमरजोत
चमकीला। बड़ी कार ले ली मेरे पुत्र। Oh, is this the massacre? Oh no, sorry. When was the massacre? No, that was before independence, right? The Amritsar massacre? Yeah. Exactly. No, that was like early 20th century. Sorry, I was mistaken. Oh. Was it? No. The Golden Temple thing? Oh, the riots. Oh, this is the riot. Okay. Yeah, I remember something in 1984 in Punjab. 1984 Punjab. Isn't that a movie we saw? जब राशन दवाइयां नहीं मिल रही थी तो हमने सोचा रिकॉर्ड कौन खरीदेगा, अब कलाकारों का क्या होगा, पर उस्ताद जी के साथ तो उल्टा ही हुआ। अपने धंधे की फितरत समझिए, जब दुनिया में तनाव बढ़ता है तब जनता के अंदर एंटरटेनमेंट की भूख और भी बढ़ जाती है। As we're watching this, the anniversary of it is today. That's why it released. Huh? Maybe it released? Maybe. But on my calendar, April 13th is the Amritsar massacre anniversary. Now he's having to make it like more of like party songs. Yeah, he went from party songs, it seems, to being a voice of the people during this time. अगर आपको चमकीले का रिकॉर्ड लेना है ना तो साथ में किसी एक और का भी रिकॉर्ड लेना पड़ेगा। एक के साथ एक मुफ्त तो सुना था, एक के साथ एक जबरदस्ती पहली बार। But never buy one and another one's compulsory. साला मुंह चिढ़ा रहा हमें। ऐसा नहीं लगता कि ये बेइज्जती है पंजाब की। पता नहीं कमेटी वालों को कैसी लगेगी ये बात। कमेटी वाले बाबे घूम रहे हैं सड़कों पे मजहब का झंडा लेके, और ज्यादा नकली वाले लोही के अंदर दुनाली लेकर। चमकीला जी, आप इतना घबरा क्यों रहे हैं और आप मुझे क्यों नहीं देख रहे हैं? आप इधर उधर क्यों? Yeah, what's going on? पैंट डाल रखी है ना आपने? हाँ, जीन पैंट जी। तो आटे जैसा गूंद दिया तुझे, ऐसे बातें लिखते हैं आप अपने गाने में और आपको मेरी पैंट से प्रॉब्लम है? देखा यही सब है ना मैडम, ऐसी बातें सुनी पेंटा वालियां कम देखी हैं मैंने। ये तो बड़ा अच्छा बहाना है, आपने देख लिया तो आपका लिखना जस्टिफाई हो गया। जो बकवास आप लिखते अपने गानों में वो सही हो गया। ये कहना चाह रहे हैं आप? मुझ जैसे को तो बस कैसे जैसे करके जिंदा रहना होता है, मैं चांस नहीं ले सकता। Not a good way to live, I think, personally. Don't think about right and wrong, just do whatever you can to survive. इस दुनिया में ज्यादातर छोटे लोग हैं मेरे जैसे, आप जैसे कम है, और छोटे लोगों को यही सब पसंद आता है क्योंकि वो भी यही सब देख रहे होते हैं। इसीलिए मेरे गाने चलते हैं। और फिर उन मैडम ने क्या कुंदक पकड़ ली हमारे खिलाफ, ऐसा जहर उगला अपनी रिपोर्ट में के लैन लगी लेखों की। चमकीला लक्चर गाने गाता है, पंजाब की जनता को गुमराह कर रहा है। गंदे और अश्लील गाने तो हम गाते नहीं, गंदे गाने गाते और खराबी नहीं करना चाहते। कैसे कैसे ख्याल पालते होंगे मर तेरे बारे में। मेरी सास कहती है तू भी ऐसी होगी अपनी बहन जैसी, तेरा पूरा खानदान ऐसा है। पहले वादा कर, गंदे बोलने ही गाएगी ये, वरना कहीं नहीं जा रही ये। फैसला कर लिया इसने, ये अपना वक्त चल रहा है पप्पी, और मैं गारंटी देता हूँ ये हमेशा नहीं रहेगा, एक दिन खत्म हो जाएगा ये। फिर आराम से बैठ के सोचेंगे क्या सही क्या क्या गलत। और वोट खड़ी हुई और फिर से दोनों मिलकर गंदे गंदे गीत गाने लगे। हाँ जी साहब, हम बड़ी देर से कह रहे हैं जी कि चमकीला गंदे गाने गाता है तो बुरा है। ओए मैजा। हाँ तो? तो एक बात बताओ जी, सुनता कौन है उसके गीत? गंदे और बुरे लोग। तो आपका मतलब है कि ज्यादातर लोग गंदे हैं? ओए हाँ हैं, दुनिया में ज्यादातर लोग गंदे और बुरे हैं, ज्यादातर लोगों को कचरा पसंद है। लोगों को क्या सुनना है क्या नहीं सुनना है ये फैसला कौन करता है? तो तू भिड़ेगा पुलिस से? ऐसी बातें सभी मर्दों के दिमाग में
हर वक्त चलती रहती हैं बेटे। वो कहते नहीं, ये कह देता है। शादी ब्याह में हम कैसे गाने गाते हैं छुप छुप कर? ऐसे ही बोलते होते हैं इनके। राती की गुजरी दस बदलो दे यारा, टप जा कंध कुड़िए लाके जोर पटना दा सारा। छोटी सी लाली लेके दूसरा काट गजा। That was a great line. Oh, oh, oh no. No, did this really happen? Oh, that's awful. Let's make sure people are okay. Yeah. Breaking down walls. Yeah. Can be seen two ways. Yeah. He's destroying our culture. Mm-hmm. He's breaking down barriers. Mm. Perspective. चिट्ठियाँ आई हैं, चेतावनी, फोर सालों की तरफ से। दो चिट्ठियाँ एक दिन में दो अलग अलग गुट्टों से। राहुल लिखा क्या है? ये गंदगी इतना गाओ, वरना मार डालेंगे। और वैसे भी मार थोड़ी देंगे यार। कौन है? सेविया जी, उस्ताद जी का साथी। ऐसे लोगों का भी साथ था? स्वर्ण सिंह सेविया, मैं इनकम टैक्स डिपार्टमेंट से हूँ। ये नोटिस आया आपको। कोई डिपार्टमेंट कह रहे हैं? डिपार्टमेंट? सुनो ना, डिपार्टमेंट, डिपार्टमेंट शब्द सुना? हाँ, उन्हें भी चिट्ठी दी। चिट्ठी? पहली बार मैंने उसे देखा लगा अमिताभ बच्चन आ रहा। How many times have they mentioned Amitabh Bachchan? मैं बड़ी मुश्किल में फंस गया हूँ। आपकी मदद चाहिए। मत करना भाजी। चिट्ठियाँ तो असली लग रही हैं। सच की चेतावनी है। ये सब ले लो जी। मुझे माफ कर दो। क्या कर रहे हैं आप? भाजी मैं कोई समाज खराब नहीं करूँगा। किसी को गुमराह नहीं करूंगा। अब बोल दो डिपार्टमेंट से। इनकम टैक्स डिपार्टमेंट से हूं मैं। सबका टैक्स देते हैं आप? आप सब ले लो जी, बस मुझे बख्श दो पाजी। इनकम टैक्स देते हैं? वो क्या जी? ओह नो। मैंने कहा पहले पैसे अंदर रखो और अलमारी बंद करो। शेरों जैसी आवाज है तेरी, उसका कर्म है तुझ पर। हल्के गाने ना गाया कर। गलती हो गई जी, आगे से कभी नहीं करूंगा। इसके बाद ऐसे गाने ना बनाना। मैं तौबा करता हूँ जी, सच्चे मन से वादा करता हूँ, इसके बाद से ऐसे गाने नहीं बनाऊंगा जी। मैंने एक फैसला किया है, मैं धार्मिक रिकॉर्ड बनाऊंगा। तो भाई धार्मिक और चमकीला, ये दोनों शब्द एक साथ बोलना भी अपराध है, पता तुझे? नाम जप ले, चमकीले का गीत है। मुझे लगा था उसी की आवाज है, फिर मैंने सोचा ये कैसे हो सकता है। मगर उसका पहला धार्मिक एल्बम नाम जप ले ने उसके पीछे के सारे एल्बम के रिकॉर्ड तोड़ दिए। नाम जप ले बाबा तेरा ननकाना सुना? और मैंने लिखा। अब कोई पुराने वाला भी सुना दे चमकीले। शिखर दोपहरे नहाउंदी सी, ये गीत मैं पहले गाया करता था जी। फिर मुझे बोला गया कि तू बहुत खराब है चमकीला, बहुत हल्के गीत गाता है, बंद करे ये काम, ये बहुत गलत बात है। तो मैं मान गया, अब मैं ऐसे गीत नहीं गाता जी। खाड़े पर कभी ना नहीं बोल पाया। That's what got King David in trouble. बहुत गलत कर रहे हो, बंद कर रहे इस लील गाने, वरना तो बहुत पछताएगा। रिश्ता क्या तेरे इन आतंकवादियों के साथ? गाने क्यों बनाता है इनके लिए? वार्निंग देने बुलाया मैंने तुझे,
ये जो मेल मिलाप तेरा चल रहा है ना आतंकवादियों के साथ, उसे बंद कर दे वरना खत्म कर दिया जाएगा तुझे। कमाल है। Wow, he got it from both sides. अपना ही आपस में फैसला कर लो किसने खत्म करना है, कर ही दो जी खत्म। बेटे एक बहाना दे दे, तेरी ये मुराद भी पूरी कर देंगे हम। एक फिल्म प्रोड्यूसर आया था ही। वैसे ही कह रहा था कि आपके काड़े का कोई सीन लेना है कोई पटोला नाम की फिल्म के लिए। दरअसल मुझे अपने आप को ना बड़े पर्दे पे देखने का बड़ा शौक है बचपन से। यहाँ पे बार आ जाएगी और यहाँ पे कुर्सियाँ कुर्सियाँ तो होती नहीं है ज्यादा हमें। आप पर पंजाबी तो है ना। मैं कह जी बेस्ट हूँ आप। हम तो आपके मरीद है पाजी, बस आप ही के गाने सुनते रहते हैं। हाँ जी हाँ जी सच है। तू बहुत गंदे गाने गाता है चमकीला अपने अखाड़ों पर। This feels really bad. अच्छा जी, और ये बात ना बिल्कुल बर्दाश्त नहीं है। अब बोल। एक बात और, ये बाहर बोलना नहीं है वरना आप जैसी एक और टोली आ जाएगी पैसे मांगने। ओ बेफिक्र हो चमकीला पाजी। कहा ना मुरीद है आपकी। Totally. I think they're being damn honest. Yeah. They love his songs and he needs to stop singing them. कहाँ था? अब कहाँ हूँ? और अभी हम कहें कि दुनिया बड़ी खराब है तो ये तो ना इंसाफी होगी। और कोई हक नहीं कि वो हमारी बहू बेटियों को बदनाम करे। जाने बहरीन दे विच मेरी आखिरी रात है। वाहगुरु करे हर साल या हर छह महीने बाद मैं तुहाडे कोल हाजिर होवां। बहरीन के बाद चमकीला टिक्की को कनाडा नहीं ले गया। शायद उसको टिक्की के इरादों के बारे में पता चल गया था। देख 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 अमिताभ। पर आज आपका शो है ना जी, जहाँ पर अमित जी का शो भी वहीं हुआ था, वहीं जा रहे हैं। Oh, I thought they organized a show for him. No, it's just the place they're going is where he was. Oh, 1024 जी। मजा आ गया जी। मैंने तो आज तक नहीं देखा किसी शो में इतनी सीटें लगानी पड़ गई हो एक्स्ट्रा। मगर चमकीला दुखी हो रहा था, जैसे कुछ खो दिया आज उसने, जैसे उसका बचपन मर गया। हम ना तुझे चेतावनी दे रहे हैं, चेतावनी। हाँ वो थोड़ा जल्दी दे दो ना जी, लोग आ गए हाल में। ये क्या हुआ? और तुझे पता है हम तुम्हें क्या कह रहे हो? मैं सब समझ गया हूँ जी, आप क्या कह रहे हो। हम वो नहीं है जो आज तक आपको चेतावनी देते आ रहे हैं। हम चेतावनी नहीं देंगे, हम कर देंगे जो करना है। आज आप चार वादे करोगे हमारे सामने जो आप जिंदगी भर निभाओगे। इसी वक्त से अश्लील गाने बंद कर दोगे। क्या मैं अकेला ऐसे गाने गाता हूं? दूसरे नहीं गाते। मैंने वादा किया था ऐसे हल्के गीत नहीं बनाऊंगा, तब से लेके आज तक एक भी गीत नहीं बनाया। पर गाए जरूर, वादा करने के बाद भी। लोग मांगते हैं जी वही गाने, मैं क्या करूं? तू वैसे गीत नहीं गाएगा, यह पक्का है। ये याद रखना, हम धर्म के नहीं समाज के रक्षक हैं। हम तुम्हें समाज को गंदा नहीं करने देंगे। हम तुम्हारी मिसाल बनाएंगे पंजाब के नौजवानों के लिए। तुम शराब पीना छोड़ दोगे, तीसरा तुम मीट मच्छी भी खाना छोड़ दोगे, तो तुम्हारा आखिरी वादा ये है कि तुम आज से सिगरेट और बीड़ी को हाथ भी नहीं लगाओगे। और इधर गाड़ी का दरवाजा बंद हुआ नहीं कि मैं क्या देखता हूँ? And every part two reacts to Amir Singh Chamkila, the MTZ Ali film. If you saw us on YouTube, you saw a very cut up version. If you'd like to see a full uncut version, you can over to Patreon. I'll put a link in the description below, pinned comments. You can go check that out. And Autobot 3!